തിരുവനന്തപുരത്ത് ബിജെപിയുടെ വാർഡ് തല സംഗമം നടക്കുകയാണ് രാജീവ് ചന്ദ്രശേഖർ ബി ജെ പിയുടെ സംസ്ഥാന അധ്യക്ഷൻ ആണ് സംസാരിച്ചു കഴിഞ്ഞത് ഇപ്പോൾ അമിത് അഭിസംബോധന ചെയ്യാൻ പോകുകയാണ് क्यों भाई क्या हो गया है आप लोगों की आवाज को साहब विदेश गए हैं उनको मालूम पड़ना चाहिए तिवंद्रम में भाजपा वाले इकट्ठा हुए पढ़रा विजय विदेश अवेद मुख्यमंत्री मनस इ जनता पार्टी वाली सब दोनों हाथ उठाइए जरा रे गाइमर एरते पड़ी क्या? विकसित केरलम के संकल्प की मुठ्ठी बीचिए विकसित केरल के संकल्प से और प्रचंड वाद से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की मंच पर उपस्थित केरल भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान राजीव चंद्रशेखर जी मोदी जी की मंत्रिपरिषद में मेरे साथी श्री जॉर्ज कुरियन जी हमारे वरिष्ठ नेता और केरल भाजपा के प्रभारी श्रीमान प्रकाश जावड़ेकर जी संसद में मेरी साथी और केरल की सहप्रभारी बहन अपराजिता सारंगी जी जिन्होंने अभी अभी घट टम में केरल के अध्यक्ष पद का बहुत अच्छे से दायित्व निर्वहन किया जोर से ताली बजाइएगा श्री के सुरेंद्रन के लिए जिन्होंने पार्टी के अध्यक्ष पद को लास्ट टर्म में संभाला श्री वी मुरलीधरन जी श्री अब्दुल्ला कुट्टी जी श्रीमती पद्मजा वेणुगोपाल जी श्री अनिल एंटनी जी श्री पी के कृष्णदास जी श्री ए एन राधाकृष्णन जी श्री कर्मणा जी और आज अब मैं बोल रहा हूँ इसका अनुवाद करना भारतीय जनता पार्टी के मालिक ऐसे मेरे हर जगह से आए हुए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भाइयों बहनों को मेरा प्रणाम ए वेदिल भारतीय जनता पार्टी संस्थान अध्यक्ष श्री राजीव चंद्रशेखर मंत्रि सह प्रवर्तकन श्री भाई, सब बोलने की जरूरत नहीं है केरल तविध भाग व भारतीय जनदा पार्टी உடைய ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಾಯ ಪ್ರಿಯ ಸಹಪ್ರವರ್ತಕರು ಗೆ ಸದರ ನಮಸ್ಕಾರಂ. ಸಬ್ಸೆ ಪಹಲೆ ಮೇ ಮಹಾನ್ ಮಲಯಾಲಿ ಭಾಷಾ ಮೇ ಬೋಲ್ ನಹೀ ಪಾತಾಹು ಇಸ್ಲಿಯಾ ಆಪ್ ಸಬ್ಸೆ ಕ್ಷಮಾ ಮಾಂಗ್ಕರ್ ಮೇರಿ ಬಾತ್ ಕಿ ಶರುವಾತ್ ಕರ್ತಾಹು ಮಲಯಾಳಾತில் ಸುಂದರಾಯ ಮಲಯಾಳಾತில் ನಿಂಗಲೊಡ ಸಂಸಾರಿಕಾನ್ ಸಾಧಿಕಾದದಲ್ ನಿಂಗಲೊಡ ಎಲ್ಲಾವರೊಡ ನಾನು ಕ್ಷಮ ಚೋದಿಕುಗಯಾನ. भाइयों बहनों मैं सबसे पहले श्री मन्नत पद्मनाभन जी की इस भूमि को नारायण गुरु की ये भूमि को महात्मा अयन काली की भूमि को और पंडित करूपन की भूमि को प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूँ नाड़ी ने महानाय पुत्रन श्रीमान मन्नत पत्राभन नारा, श्री नारायण श्रीनारायण गुरुदेवन महात्मा आयंगाले पंडित करुकन पंडित करुपन इन्हीं महान मार्गों जन्मनलगिया इनारीने जान आद्यमाय बनाएंगे यही भूमि है जहां आदि शंकर का जन्म हुआ वेद वेदांत ब्रह्म सूत्र वैदिक गणित और कई सारे फिलसोफी के ग्रंथों की रचना आदि शंकराचार्य ने की है आज मैं मन पूर्वक आदि शंकराचार्य की महान आत्मा को प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करता हूँ वेद वेदांत का भाष्य मृजचा ब्रह्म सूत्र भाष्य मृजचा भगवद गीत के भाष्य मृजचा आदि शंकर पाड़े या आदमी प्रणमी को आदि शंकर पादार विंद नमी को प्रसंगम आरंभिक और अभी अभी, थोड़े समय पहले मैं केरल प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के भव्य कार्यालय का उद्घाटन कर आया हूं जब मैं उद्घाटन का दीप प्रज्वलन कर रहा था तब मेरे मन में वो सैकड़ों बलोदानी कार्यकर्ताओं का याद आता था जिन्होंने अपनी जान देकर हमारी विचारधारा और हमारी पार्टी के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है उनको भी मैं प्रणाम करना चाहता हूं अल्प समय मुनबाडा भारतीय जनता पार्टी उडे अति सुंदरमय संस्थाना आस्थानम ज्ञान उद्घारणम చేతదు అదుల్కారణం చేయుబల్ ఎన్న మనసులేక ఓడి వనద ഈ തിനു വേണ്ടി ഈ ഈ ആദർശത്തെ മണ്ണിൽ ഉറപ്പിച്ചു വേണ്ടി ജീവൻ കൊടുത്ത നൂറുകണക്കിന് കണക്കിന് ധീര ബലിദാനികളുടെ മുഖങ്ങളാണ് എൻ്റെ മനസ്സിലേക്ക് ഓടി വന്നത് അവർക്കെല്ലാവർക്കും ഞാൻ എൻ്റെ പ്രണാമം അർപ്പിക്കുന്നു से से केरल, आ रा हूं। केरल की राजनीतिक गतिविधियों अच्छी तरह वाकिफ हूं भाई ഞാൻ കഴിഞ്ഞ दलों की जितनी जनसभा होती है इतना बड़ा कार्यकर्ता सम्मेलन भारतीय जनता पार्टी ने किया है वो केरल में भारतीय जनता पार्टी के भविष्य का परिचायक है केरल के इत्र वाली सम्मेलन इत्र సాధారణ మనిషిరు పంగడుకున్న ఒక సమావేశం నడుతనది భారతీయ జనతా పార్టీయాడ ఈ సమావేశం గానుబొళెనికి రపానా కేరళతిల్ భారతీయ జనతా పార్టీడ భావి శోభనమాన కరితుటతాన్ ఆజ్ కేరల్ భారతీయ జనతా పార్టీ కే కార్యాలయ కా ఉద్ఘాటన హువా హై మే కేరల్ కే ప్రదేశ్ అధ్యక్షజీ కో ధన్యవాద్ కర్తా హు కి నోనే ముజే మోక దయా इस कार्यालय का भूमि पूजन भी मैंने किया था और उद्घाटन भी मैंने किया है इना भारतीय जनदा पार्टी உடைய కార్యాలయത്തിന്റെ ಉದ್ಘಾಟനം നടന്നിരിക്കുകയാണ് ഞാൻ പാർട്ടിയുടെ സംസ്ഥാന അധ്യക്ഷനോട് അതിനൊരു അവസരം തന്നതിന് നന്ദി പറയുകയാണ് ഉത്ഘാടനം മാത്രമല്ല അതിന്റെ ഭൂമി പൂജ നടത്താനുള്ള അവസരവും എനിക്ക് തന്നെയാണ് കിട്ടിയത് ઓરાજ મે પ્રભુ પદ્મનભજી કે ચરણો મે પ્રાર્થના કરતા હું होगा ഈ പത്മനാഭ മണ്ണിൽ നിന്ന് ഞാൻ ശ്രീ പത്മനാഭനോട് അപേക്ഷിക്കുകയാണ് ഈ സംസ്ഥാന കാര്യാലയത്തിന്റെ ഉദ്ഘാടനത്തോടുകൂടി ഭാരതീയ ജനതാ പാർട്ടിക്ക് നിയമസഭയിലേക്കും ലോകസഭയിലേക്കും പ്രതിനിധികളെ അയക്കാനുള്ള അവസരം കൂടിയാണ് കൈവന്നിരിക്കുന്നത്